पहाड़ तेरी कसरी से बिखर जाए।
चौपान सुन ले, अपने करोबियों के तक से जलवागर हो, अपनी कुवत को बेदार कर और हमें बचाने को आ। लश्करों के खुदा लौट आ, आसमान पर से निगाह करके देख और इस ताक की खबर ले, जिसे तेरे दहने हाथ ने लगाया है। तेरा हाथ तेरे यमीन के मर्द पर हो, यानी उस इब्ने इंसान पर, जिसे तूने अपनी कुवत अता की है, फिर हम तुझसे बरगश्ता ना होंगे, हमें जिंदगी अता कर और हम तेरा नाम लिया करेंगे। हम अपने खुदावन यीशु मसीह के ज़ाहिर होने की राह ताकते हैं। हमारे लिए आज की दूसरी तलावत मुकद्दस पौलुस रसूल का पहला ख़त करिन्थियों के नाम, उसका पहला बाब, उसकी तीसरी से नौवीं आयत मुकद्दसा। ए भाइयों, हमारे बाप खुदा की और खुदावन यीशु मसीह की तरफ से फ़जल और सलामती तुम्हें हासिल होती रहे। मैं खुदा के उस फजल की बाबत जो यीशु मसीह में तुमको बख्शा गया है, तुम्हारी बाबत हमेशा अपने खुदा का शुक्र करता हूँ कि तुम उसी में हर कलाम और हर इल्म के लिहाज से बरहाल दौलतमंद हो गए हो। चुनाचा मसीह की गवाही तुम में कायम हुई, यहाँ तक कि तुम हमारे खुदावन यीशु मसीह के ज़ाहिर होने की राह ताकते हुए किसी नेमत में कम नहीं हो। वही तुमको आखिर तक कायम भी रखेगा, ताकि तुम हमारे खुदावन यीशु मसीह के दिन बेऐब ठहरो। खुदा वफादार है जिसने तुम्हें अपने बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह की शराकत के लिए बुलाया है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। नारे हम्द।
اے خداوند اپنی شفقت ہمیں دکھا اور اپنی نجات ہمیں بخش۔ سب کے ساتھ ہو۔ ہمارے لیے آج کی انجیل مقدس مقدس مرکز کے مطابق۔ مقدس مرکز کی انجیل اس کے 13 باب کی 33 آیت سے۔ اس وقت یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا، تم خبردار اور جاگتے رہو اور دعا کرو، کیونکہ تم نہیں جانتے کہ وہ وقت کب ہوگا۔ یہ اس شخص کی طرح ہے جو گھر چھوڑ کر غیر ملک میں چلا گیا ہو اور اپنے غلاموں کو اختیار اور ہر ایک کو اس کا کام دیا اور دربان کو حکم دیا ہو کہ جاگتا رہے، پس تم جاگتے رہو، کیونکہ تم نہیں جانتے کہ گھر کا مالک کب آئے گا، شام کو یا آدھی رات کو یا مرغ کے بانگ دیتے وقت یا صبح کو۔ ایسا نہ ہو کہ اچانک آ کر وہ تمہیں سوتا پائے۔ اور جو کچھ میں تم سے کہتا ہوں وہی سب کہتا ہو کہ جاگتے رہو۔ انجیل مقدس کے وسیلے سے ہم سب کی خطائیں معاف کی جائیں۔ برائے مہربانی سب تشریف رکھیں۔ مسیح خدا میں میرے عزیز بہنوں، بھائیوں، بزرگوں اور پیارے بچوں، آپ سب جتنے خدا کی کلیسیا ہوتے ہوئے اس گرجا گھر کے اندر موجود ہیں، تاکہ ایک نئے موسم کا آغاز بڑی خوشی کے ساتھ، شادمانی کے ساتھ کر سکیں، تو آپ کو اور آپ کے تمام گھرانوں کو آمد کا یہ پہلا اتوار بہت بہت مبارک ہو۔ آمد کے اس موسم کی تمام برکتیں آپ کی زندگی کے لیے، آپ کے خاندانوں کے لیے، آپ کے عزیز و اقارب کے لیے، اور وہ تمام جن تک آپ پہنچے آج کی اس پاکماس کے وسیلے سے، وہ تمام برکتیں جو آمد کے ان ایام کو شروع کرتے ہوئے آپ پائیں گے، وہ برکتیں ان تمام لوگوں تک پہنچیں جن سے بھی آپ ملیں، جن سے آپ کی ملاقات ہو۔ آمد کے ایام کے حوالے سے آپ نے بارہا سن رکھا ہوگا کہ جو آمد کا لفظ ہے یہ لاطینی زبان کے لفظ ایڈوینٹو سے لیا گیا، جس کا مطلب ہے کسی کا کسی کی طرف آنا یا کسی کے آنے کی انتظاری۔ لیکن اس کو کلام کی روح سے سمجھے کہ اصل میں آمد ہے کیا۔ ادھر یوحنا کی انجیل کے پہلے باب کی 18 آیت پوری ہونی ہے کہ کلمہ متجسد ہوا اور ہمارے درمیان سکونت پذیر ہوا۔ یہ وہ آمد ہے جس کی ہم تیاری کریں گے، کلمہ کے متجسد ہونے کی، اس کے ہمارے درمیان آ کر رہنے کی اور کلمہ کے انسان بننے کی، وہ تیاری ہم نے 4 ہفتے کرنی۔ اب کلام پر غور و خوض کرنے سے پہلے بہتر ہوگا کہ ہم تھوڑا سا آمد کے حوالے سے جان لیں اور وہ تمام برکات جو یہ اس موسم سے ملتی ہیں ان کے بارے میں ان کا تھوڑا سا ذکر کر لیں۔ اس کے 4 ہفتوں میں پہلے جو 2 ہفتے ہیں اس میں ہم غور کریں گے، خداوند یسوع مسیح نے جب دوبارہ واپس آنا ہے
यीशु मसीह की आमद सानी पर कि जब वो जिंदों और मुर्दों का इंसाफ करेगा, इस पर भी गौर करेंगे। क्यों, वजह क्या है कि कलीसिया की जो कलेक्टिव विस्डम है वो क्यों उसने दो हफ्ते ये पहले मखसूस कर दिया कि यीशु मसीह की आमद सानी पर गौर करें। फिर दूसरे जो दो हफ्ते तैयारी, तीसरा और चौथा हफ्ता, उसमें हम बच्चा यीशु का चरनी में आने उस पर गौरखोज करेंगे और उसकी तैयारी करेंगे। अब अगर पहले दो हफ्ते इसके अंदर हम तैयारी कर रहे हैं खुदावंद यीशु मसीह के दोबारा इस दुनिया में आने पर, जब वो जिंदों और मुर्दों की दालत करने के लिए आएगा, असल में ये है क्या, अंग्रेजी जुबान में जो इब्तदाई कलीसिया थी वो एक इस्तलाह इस्तेमाल करती थी, परूसिया, यीशु मसीह का दोबारा जल्द वापस आना, और इसकी इंतजारी बड़ी शिद्दत के साथ कि कब खुदावंद यीशु मसीह आएगा। इसलिए जब वो एक दूसरे को सलाम करते थे तो जिस तरह हम कहते कि जी सलाम जी, किया हाल है, और सुनाओ कैसे हैं आप, तो उनका सलाम ये नहीं था, उनका सलाम था माराना, जिसका मतलब है आए खुदावंद जल्दा। और ये उनका नारा, ये उनका ईमान, वजह क्या, इसको कहा जाता है कि ये जो खुदावंद यीशु मसीह की दूसरी आमद है ये होगी कंस्यूमेशन ऑफ द वर्ल्ड, यानी खलकत की भरपूरी, उसके बाद और कुछ भी नहीं है। जब खुदा ही सबके लिए सब कुछ होगा और हर कोई खुदा की हजूरी में पहुंचकर बिल्कुल कामिल बन जाएगा। तो इसलिए यहां पर कलीसिया हमें पैगाम क्या देना चाहती है कि इंसान और खुदा जिस तरह दुनिया के इख्तिताम पर एक हो जाएंगे, ये आमद के आम, इनकी पहली दावत, हम खुदा के साथ एक हो जाएं। अगर खुदा हमारे साथ एक होने को आ रहा है, पहले हम भी जस्तजू कर ले कि हम भी खुदा के साथ एक हो जाएं, वननेस विद गॉड। फिर ये आमद के आयाम के हवाले से दूसरी आमद, यीशु बच्चा के चरनी में पैदा होने की आमद, जब वो एक नन्हे बच्चे की सूरत में चरनी में पैदा होगा। मुकद्दस बर्नार्ड वो एक तीसरी आमद का भी जिक्र करते हैं, और वो आमद उसको दरमियानी आमद कहते हैं। और ये आमद कब है, ये हमारी जिंदगियों के अंदर खुदा की हर रोज आमद है, हमारी डेली लाइफ के अंदर खुदा की प्रेजेंस, उसकी मौजूदगी, उसकी हजूरी। आमतौर पर क्या हो गया कि हम आने वाली जिंदगी के लिए बेशक तगोदो करते हैं, उसके मुंतजर हैं, लेकिन ये वाली जिंदगी जो खुदा ने हमें अता कर रखी है, ये जमीनी जिंदगी, इसका भी बहुत बड़ा एक मकसद है, ये भी खुदा की बहुत बड़ी एक बरकत है हमारे लिए, ये जमीनी जिंदगी। चाहे वो जबूर ने भी इसके मुताबिक 60 बरस की है, 70 बरस की है, या इससे ज्यादा है, लेकिन ये खुदा की बरकत है हमारे लिए, ये खुदा का फजल है हमारे लिए। आमतौर पर क्या होगा कि हम अपनी जिंदगी, ये जो जमीनी जिंदगी है, इसकी अहमियत पर इतना गौरखोस नहीं करते, इसलिए हम किसी को भी कहते थे नहीं नहीं आते ऐमे ही है, नहीं वो ऐमे ही नहीं है। खुदा ने जिंदगी अता की है, खुदा ने बरकत अता की है, इस जिंदगी का लायक और जायज तौर पर इस्तेमाल करना यह हमारी जिम्मेदारी है। खुदा ने हमें बरकत अता कर दी है यह जमीनी जिंदगी अता करके, लेकिन इस जिंदगी का जायज और लायक इस्तेमाल करना अब वो हमारी जिम्मेदारी है। उसको किस तरीके से पूरा करना है, या उस जमीनी जिंदगी को फलदार किस तरीके से बनाना है, ये आमद के आयाम हमें दिए गए, और इनमें हमारी जिंदगी के अंदर फल किस तरीके से पैदा होगा या फल आएगा किस तरीके से, वो कुछ और नहीं है, यीशु के वो बात, यीशु के वो अल्फाज हमारे कानों में गूंज रहे होंगे कि मैं ताक हूं, तुम डालियां हो, मुझसे जुदा तुम कुछ नहीं कर सकते। इसलिए ये जिंदगी फलदार उस वक्त बनेगी, खुदावंद के आने के लिए उस वक्त तैयार होगी, जब हम यीशु के साथ जुड़ जाएंगे, जब यीशु के साथ एक होंगे। और इसलिए ये प्यारे भाइयों बहनों, आमद के सारे आयाम, इनकी डायरेक्शन, इनकी सिमत और इनका मरकज और महवर और कुछ भी नहीं है, सिर्फ यीशु है, ये हमें यीशु की तरफ लेकर जाएंगे। और इसलिए ये कलीसिया का पैगाम या कलीसिया की दावत आमद के इन चार आयाम में
हमारे उठने बैठने चलने फिरने गुफ्तगू करने आने जाने हर एक चीज का मरकज यीशु मसीह बन जाए। पहले हम कहते थे यीशु मेरी जिंदगी का हिस्सा है, नहीं यीशु जिंदगी का हिस्सा नहीं है, यीशु ही जिंदगी है, यीशु ही जिंदगी का मरकज और महवर है। इसलिए सारी की सारी तवज्जो इन चार हफ्तों में हमारी यही होगी कि हम खुदा के साथ एक हों, खुदा की कुर्बत में आए और उस बच्चे यीशु का तजर्बा कर सके। यहां पर आज जब हमने उम्मीद की मोमबत्ती रोशन की है तो इशाया नबी की किताब में से ये जो पहली तलावत ली गई है 63वें बाब में से ली गई है, इशाया की किताब के तीन हिस्से हैं, तीन हिस्सों में तकसीम किया गया है, उसको ड्यूट्रोजाया भी कहते हैं। तो ये जो तीसरा हिस्सा ये सारे का सारा उम्मीद के ऊपर वाबस्ता है, बहाली के ऊपर। ये बनी इसराइल को नबूकदनेस्सर वो गुलामी में लेकर गया था, गुलामी में लेकर गया, वहां पर खुदा का कलाम इशाया नबी के वसीले से उन तक पहुंचा है कि बेशक तुमने गुनाह किया और अपने गुनाह की सजा पाई है, लेकिन अब खुदा तुम्हें बहाल करने को है। और इसलिए आप देख ले कि सारी की सारी पेशन गोइयां वो इशाया नबी की किताब में की गई है, उसके सातवीं बाब की चौदहवीं आयत में, देखो कुमारी हामलाओं की उससे बेटा होगा और वो उसका नाम क्या रखेंगे, इमैनुअल रखेंगे, जिसका तर्जमा खुदा हमारे साथ है। और ये आमद का सारा पैगाम यही है कि खुदा हमारे साथ है और उसका साथ होना वो हमने पहचानना है, उसका तजर्बा करना है जिंदगी के सारे मामलात के अंदर। ये नहीं कोई कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होगा फिर ही हम खुदा का तजर्बा करेंगे, नहीं, सुबह से लेकर शाम तक जो कुछ हम करते हैं हर एक चीज में हमें खुदा की झलक मिलती है, लेकिन हम उसे महसूस नहीं करते, नजर आती है, हत्ता के हमारे सांसों का आना जाना, इसका तसलसल बरकरार रहना, इसके अंदर भी खुदा की कुदरत है। ये अमले तनफ्फुस जो है ये खुदा की कुदरत है, हमारा यहां पर उठना बैठना इसके अंदर खुदा की कुदरत है, बहन भाइयों के साथ गुफ्तगू करना, अपनी मोहब्बत का इजहार करना, प्यार का इजहार करना, ये खुदा की कुदरत है। इसलिए ये आमद के आमिया में इस तरफ लेकर जाएंगे कि उस खुदा की हजूरी को, उसकी प्रेजेंस को, उसके हमारे साथ होने को वो हम पहचान कर आगे बढ़ें और उस खुदावन तक पहुंचें जो चरनी में एक नन्हे बच्चे की सूरत में पैदा होगा। खुदावंद यीशु मसीह ने आज की इंजील के अंदर तीन दफा एक ही पैगाम दिया है, जागते रहो, स्टे अवेक। ये जागते रहना, बेदार रहना, ये हमें इस तरफ लेकर जाएगा कि ऐसा मुमकिन नहीं है कि हम ढीले ना पड़े, सुस्त ना पड़े। सुस्त हो जाते हैं, ढीले पड़ जाते हैं, लेकिन ऐसा ना हो कि खुदावंद जब आए तो हमें खुदावंद के लबों से ये बात सुननी पड़े कि मुझे तुझसे एक ही शिकायत है कि तूने पहली सी मोहब्बत छोड़ दी। इसलिए खुदावंद बार बार हमें ये याद दिलाएगा अपने पाकलाम के वसीले से, अपने पाकलाम के जरिए से कि नहीं, हमने अपने पूरे होशो हवास में रहते हुए खुदावंद की इंतजारी करनी। और जब हम थोड़ा सा होशो हवास में होते हैं तो फिर हमारी नजरें अपने ऊपर ही नहीं बल्कि इर्द गिर्द भी पड़ती हैं, दूसरों पर भी पड़ती हैं। इसलिए कैथलिक कलीसिया एक खूबसूरत चीज हमें सिखा दी कि इन आमद के अयाम में सिर्फ हमने अपने ऊपर गौर नहीं करना बल्कि उनमें भी यीशु ढूंढना है जिनको कोई देखना भी नहीं चाहता, जिन पर कभी किसी ने नजर ही नहीं की। इसलिए मुकस्सर ट्रीज ऑफ कलकत्ता, उनकी मिसाल खूबसूरत बेहतरीन हमारे सामने, वो कहती थी कि एक दूसरे में यीशु को दिखे। और ये आमद का एक और बड़ा वाजिया पैगाम कि जब हमने जागते रहना है, खुदावंद के आने के मुंतजर रहना है, तो उसका यह मतलब नहीं है कि हमने पैसिव हो जाना है, सुस्त हो जाना है, कुछ भी नहीं करना कि ठीक है चलो खुदावंद आएगा और सारा कुछ खुदावंद में सब कुछ जम हो जाएगा और खुदाई सब में सब कुछ होगा इसलिए कुछ करने की जरूरत नहीं। नहीं, जब हमें पता है कि खुदावंद ने आना है तो उसके लिए फिर डबल तगो दो, फिर और ज्यादा तैयारी, फिर और ज्यादा खुदावंद के आने के मुंतजर रहना और उसकी राह को तैयार करना। तो मेरी दुआ है कि मेहरबान खुदावंद खुदा में इस लायक ठहराए
कि आमद के ये अयाम जिनमें हम खुदा की इंतज़ारी करते, हम खुदा का तजर्बा करने पाएँ और उस खुदा का तजर्बा करके हम उस चरनी तक पहुँचे जिसमें बच्चा यसू पैदा होगा, मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से। आइए हम सब खड़े होकर अपने ईमान का इकरार करें। रसूलों का अकीदा, जो आसमान और ज़मीन का खालिक है, और यीशु मसीह पर जो सकलौता बैठा है और हमारा खुदावंद है, गौरव को तो उसकी कुदरत से पेट में पड़ा, तुम्हारी मरियम से पैदा हुआ, एंतस वाला तो उसके हाथ में तक उठाया, मसरूफ हुआ, मर गया, दफन किया गया, बरसक में उतरा, तेसों मर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया, खुदा का आदर मत बाप का दैन हाथ बैठा, वहाँ से जिंदा मर्दों की दालत के लिए आने वाला है। मैं मां रखता हूँ रोहुल कदस पर पाक एतलिया मुकसों के शराकत गुनाहों की मुआफ़ी जिस्म के जुटने और हमेशा की ज़िंदगी पर आमीन। आइए हम अपनी इल्तिजार मुनाजात खुदा की हजूरी में पेश करें। हम दुआ करें आलमगीर कलीसिया के लिए आमद के पहले इतवार के मौका पर कि खुदावन इसे मुत्तहद करे ताकि मोमिनीन को मसीह खुदावन की आमद सानी के लिए तैयार कर सकें। अजीज़ों दुआ करें। अय खुदा हमारी दुआ सुन। हम दुआ करें मेहरबान खुदा से पापा आज़म फ्रांसिस के लिए, कार्डिनल जोसेफ कोट्स, बिशप बेनी ट्रेविस के लिए, सारी काहिन बरादरी, सिस्टर साहिबात और मुबशराने अंजील के लिए कि खुदावन इन्हें अपने पाक रूह से मामूर करे ताकि ये मोमिनीन की बेहतर तौर से रहनुमाई कर सकें। अजीज़ों दुआ करें। अय खुदा हमारी दुआ सुन। दुआ करें मेहरबान खुदा से इन आमद के अयाम में के खुदावंद अपने लोगों की हिफाजत और निगहबानी करे, नेक कमाई में बरकत डाले ताकि हम आमद के अयाम में गरीबों, यतीमों, बेवाओं और बेरोज़गारों की मदद कर सकें। अजीज़ों दुआ करें। अरे खुदा हमारी दुआ सुन। दुआ करें मेहरबान खुदा बाप से कि खुदावंद हमें मुकद्दस फ्रांसिस जेवियर जैसा जज्बा अता करे ताकि हम अपने मजबूत ईमान और नेक अमाल के ज़रिए बहुत से लोगों को रूहानी तौर पर बेदार कर सकें। अजीज़ों दुआ करें। अय खुदा हमारी दुआ सुन। हम दुआ करें मेहरबान खुदा से अपने मुल्की सरबराहों के लिए कि खुदावंद उन्हें अकल और दनाई अता करे ताकि वो मुल्क अजीज़ से महंगाई, गुर्बत, नफ़रत और ज़ुल्म और तशद्दुद का खात्मा करके मुल्क को तरक्की और खुशहाली के जानिब गामज़न कर सकें। अजीज़ दुआ करें। अय खुदा हमारी दुआ से। हम दुआ करें उन बहनों और भाइयों के लिए जो मुख्तलिफ़ बीमारियों में मुबतला हैं, मसीह हमारा खुदावंद उन पर रहम करे ताकि वो हर बीमारी से शिफा पाकर खुदावंद का शुक्र अदा करें। अजीज़ दुआ करें। अय खुदा हमारी दुआ सुन। के मेहरबान खुदावंद खुदा उन तमाम शादीशुदा जोड़ों के साथ हो जो कि अपनी ज़िंदगी में मुश्किलात का शिकार हैं, एक दूसरे को बेहतर तौर पर समझ नहीं पा रहे, कि खुदावंद खुदा उनके साथ उनकी मदद, हिफाजत और रहनुमाई करे ताकि वह अपने पाक निगाह के वादों की पासदारी वफादारी के साथ करते रहें। बहन और भाई इस मकसद के लिए दुआ करें। ऐ खुदा हमारी पनाह और ताकत और तमाम शफकत के सरचश्मे, जो दुआएं तेरी कलीसिया की इदत और इस्तकलाल के साथ मांगती तूने कबूल फरमा और बख्श दे कि इनका असर हम तक पहुँचे, मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से।
करे कि हमारी ये कुर्बानी खुदा कादर मतलब बाप के हजूर में मकबूल हो। हम दुआ मांगें। अय खुदावन हमारे खुदा, हमारे नजरानों को कबूल कर जो हम तुझ ही से पाई हुई नेमतों में से तेरी नज़र करते हैं, जो कुछ हम इस जहान में अकीदत के साथ करते हैं वो हमें तेरी दायमी निजात का इनाम दिलाए, मसीह हमारे खुदावन के वसीले से। खुदावन आप सबके साथ हो। हम खुदा की तरफ ध्यान लगाएं, हम खुदावंद अपने खुदा का शुक्र अदा करें। ये वाक्य ही वाजिब और नहायत मुनासिब है कदूस बाप कि हम हर वक्त और हर जगह तेरे प्यारे बेटे के वसीले से तेरा शुक्र अदा करें। जब वो पहले आया तो उसने हलीमी के साथ बशरियत इख्तियार करके पुराने अहद का वादा पूरा कर दिया और हमेशा की निजात की राह हमारे लिए खोल दी। जब वो अपने जलाल के साथ दोबारा आएगा तो हम बेदारों की उम्मीद के मुताबिक वो नए अहद का वो वादा भी पूरा कर देगा। इसलिए हम फरिश्तों और आसमान के तमाम बशिंदों के साथ ये कहते हुए तेरी हम्द और सना करते हैं। इस लायक है कि हर मखलूक तेरी सिताइश करे क्योंकि तू रूहुल कुदस की कुदरत से अपने बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के जरिए तमाम चीज़ों को ज़िंदगी और पाकीज़गी बख्शता है और अपने लिए एक उम्मत फराहम करता है ताकि मशरिक से मगरिब तक एक पाक नजराना तेरे नाम पर पेश किया जाए। इसलिए हम आसी के साथ तुझसे इल्तजा करते हैं, हम यह नजरें खास कर तेरे ही लिए लाए हैं, मेहरबान होकर इनको रूहुल कुदस के जरिए मुकदस ठहरा ताकि ये तेरे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह का जिसके हुक्म से ये पाक इबादत करते हैं बदन और खून बने। जिस रात वो पकड़वाया जाने को था उसने रोटी ली, शुक्र किया और बरकत मांगी। उसने रोटी तोड़ी और ये कहकर अपने शागिर्दों को दी, तुम सब इसमें से लो और खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाएगा। एवा,
इसी तरह उसने खाने के बाद प्याला भी लिया, उसने शुक्र किया और बरकत मांगी और ये कहकर प्याला अपने शागिर्दों को दिया, तुम सब इसमें से लो और पियो, नए और अबदी अहद में ये मेरे खून का प्याला है जो तुम्हारे बल्कि बहुत से लोगों के गुनाहों की मुआफ़ी के लिए बहाया जाएगा, मेरी याद में यही किया करो। हमारे ईमान का भेद। याद करते हैं कि तेरे बेटे ने दुख उठाकर हमें निजात दिलाई और कि वो हैरान कुन तौर से मुर्दों में से जी उठकर आसमान पर चढ़ गया, हम उसके दोबारा आने के इंतज़ार उसका इंतज़ार करते हैं और तेरा शुक्र अदा करते हुए तेरे हजूर ये पाक और ज़िंदा कुर्बानी गुजरानते हैं। हम तुझसे मिन्नत करते हैं अपनी कलीसिया के नजराने पर निगाह कर और उस सबिये को कबूल फरमा जिसके कुर्बान होने से तू राज़ी हुआ, उसकी खातिर ये बख्श दे कि हम तेरे बेटे का बदन और खून लेकर कुवत पाएँ और रूहुल कुदुस से मामूर होकर मसीह में एक ही रूह और एक ही बदन हो जाएं, वही हमें तेरे लिए कामिल और अब्दी नजराना ठहराए ताकि हम तेरे बरगजीदों के साथ मिरास पाने के काबिल हों। पहले तो नहायत कमारी मरियम मुबारक माँ के साथ खुदा की माँ के साथ हमारा हिस्सा हो, नीज़ तेरे मुबारक रसूलों और पुरजलाल शहीदों मुकदस पतरस मुकदस पौलूस मुकदस पैट्रिक बल्कि तमाम मुकदसों के साथ भी जिनकी सिफारिशों की बदौलत तो यकीनन हमारी मदद करता है। ऐ रहीम बाप बख्श दे कि कफारा की यह कुर्बानी सारी दुनिया की सलामती और निजात के लिए मुफीद हो। मेहरबान होकर अपनी कलीसिया को अपने जलाली बदन का हम शक्ल बनाएगा, मेहरबान होकर अपनी कलीसिया को जो अब तक इस ज़मीन पर आसमान का सफ़र कर रही है और साथ ही हमारे रूहानी बाप पापा आज़म फ्रांसिस, हमारे बिशप बेनेडिक्ट ट्रेविस, बिशप साहिबान की कुल जमायत, अपने सब खात्मों खात्माओं और अपनी चुनी हुई कौम को ईमान की मजबूती और मोहब्बत की भरपूरी अता कर। तुझे ये पसंद आया कि ये जमायत तेरे सामने हाजिर होकर तेरी इबादत करे, बस अपने करम से हमारी दुआएँ कबूल कर। ऐ मेहरबान बाप अपनी रहम दिली के मुताबिक अपने तमाम फ़र्जंदों और बेटियों को जो जहाँ कहीं बसते हों अपने साथ मिला ले। हमारे मरहूम भाइयों और बहनों पर बल्कि उन सब को भी जो तेरी मर्जी पर चलते हुए इस जहां से रहलत कर गए हैं अपनी बादशाहत में कबूल कर। हमें उम्मीद है कि हम भी उनके साथ उसी बादशाही में दाखिल होंगे और उन्हीं के साथ तुझ जलील खुदा के हजूर हमेशा शादमान रहेंगे, मसीह खुदावंद के वसीले से जिसके ज़रिए तू सब नेमतें हमें अनायत करता है। उसी के ज़रिए उसी के साथ और उसी में तुझ कादर मतली खुदा बाप को रूहुल कुदस की वहदानियत में कामिल इज़्ज़त और तज़ीम शायान है हमेशा से हमेशा तक।
हम अपने निजात देने वाले से हदायत पाकर पूरे ईमान और भरोसे के साथ उसी तरीके से दुआ मांगें जिस तरह हमारे खुदावंद ने हमें सिखाया है। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदार को बख्शते हैं तो हमारे कर्ज में बख्श, हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा। आमीन। अए खुदा, हम तुझसे मिन्नत करते हैं, हमें सब बदियों से बचा, इन दिनों में सलामती बख्श, ताकि हम तेरी शफकत की तौफीक से अपनी मुबारक उम्मीद के पूरे होने और मसीह के आने का इंतज़ार करते हुए हर वह गुनाहों से अजाब और मुसीबत से महफूज रहें। अए खुदावंद यीशु मसीह, तूने अपने रसूलों से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलामती छोड़े जाता हूँ, मैं अपनी ही सलामती तुम्हें देता हूँ, हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि अपनी कलीसिया के ईमान पर नज़र कर और उसे वो सलामत और इत्तेहाद बख्श जो तेरी मर्जी के मुताबिक है। यीशु की सलामती हर वक्त आपके साथ हो। आइए हम सब एक दूसरे की सलामती चाहें। खुदा यीशु मसीह के पाक बदन और खून का मिलाया जाना पाक शराकत लेने वालों को हमेशा की ज़िंदगी दिलाए। अए खुदा के बर्रे, हम पर रहम कर। अए खुदा के बर्रे, तुझे जहान के गुनाहों को खाला जाता है, हम पर रहम कर। अए खुदा के बर्रे, तुझे जहान के गुनाहों को खाला जाता है, हमें इस्लाम की मदद करें। अजीजो देखो, यह है खुदावंद यीशु मसीह, खुदा का बर्रा, जो जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है। मुबारक है हम सब जो इस बरे की ज़ियाफ़त में बुलाए गए। अए खुदावंद, मैं इस लायक नहीं कि तुम मेरे हाँ मसीह का बदन और खून हमें हमेशा की ज़िंदगी के लिए महफूज रखे। मांगे। अए खुदावंद हमारे खुदा, ये इबादत हमें तेरा खास फजल दिलाए, इसमें शरीक होने से हम पर यह रोशन हो कि किस तरह इस फानी दुनिया में रहते हुए भी हमारे दिल गैर फानी जहान पर लगे रहें और हम आसमानी चीजों को ज्यादा अजीज जाने, मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से। खुदावंद आप सबके साथ हो। और कादर मुत्ती खुदा, बाप बेटे
और रूह अल कुदस की बरकत अब से लेकर हमेशा तक आप सब पर नाज़िल होती रहे।